رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے، اس کا شکر ہے کہ اس نے ہم اور آپ کو ماہ رمضان کی یہ مبارک ساعتیں نصیب فرمائی ہیں۔ آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کرونا مرض کی دوسری لہر کے چلتے ہوئے اس وقت بھی یہ معاملہ کہ ماہ رمضان میں ہم اور آپ کو عبادت کا مسجدوں میں آ کر عبادت کرنے کا موقع ملے گا کہ نہیں، آخری وقت تک بھی لوگوں کے ذہن میں سوالات تھے، اشکالات تھے، لیکن اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج پہلی رات بخیر و خوبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختتام تک پہنچانے کا انتظام فرما دیا ہے۔ میں آج اسی حوالے سے سب سے پہلا درس، اسی گفتگو کو، اپنی گفتگو کو اسی پس منظر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو ہم اور آپ کو ماہ رمضان کی شکل میں نصیب ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں رمضان کا مہینہ گزشتہ سال بھی ہمارے اور آپ پر، آپ کے سامنے آیا اور ہم پر سے گزرا، اور ہم نے روزے بھی رکھے، اور اللہ نے جن جن کو استطاعت دی اپنی استطاعت کے مطابق اپنے اپنے گھروں میں انہوں نے عبادت کی، لیکن اس سب کے باوجود سب کو اس بات کا احساس تھا کہ مسجدوں تک نہ آنا، مسجدوں تک آ کر نماز تراویح ہو یا پنج وقتہ نمازوں کا معاملہ ہو یا عید کی نماز ہو یا ماہ رمضان کی وہ رونقیں جن کا تعلق مسلمانوں کے اجتماع یا اجتماعیت سے ہوتا ہے، ان سب سے ہم اور آپ محروم کر دیے گئے تھے۔ آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس محرومی کے بعد پھر آج ہم اور آپ کو ایک مرتبہ اسی پرانی نعمت کو لوٹا دیا، ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں لوٹایا ہے۔ میں سب سے پہلی بات آج کے درس میں جو رکھنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ اب ہم اور آپ کو اس نعمت کا شعور اور احساس زیادہ ہونا چاہیے۔ نعمت کا شعور جب ہوگا، نعمت کا احساس جب ہوگا، تبھی ہم نعمت کی قدر بھی کر پائیں گے۔ آپ اور میں یہ بات جانتے ہیں کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، لیکن نعمتوں کو پہچاننے والے بندے بہت کم ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، میرے بندوں میں سے نعمتوں کو پہچان کر ان کی قدر دانی کرنے والے بندے بہت ہی کم ہیں۔ آج ہمارے اور آپ کے سامنے یہی صورتحال ہے کہ رمضان کی یہ نعمت ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، کیا ہم اور آپ اس نعمت کی قدر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ اس نعمت کی قدر شناسی ہمارے اندر آتی ہے کہ نہیں آتی ہے؟ یہ سب سے پہلا سوال ہے جو ہم اور آپ کو یہاں طے کرنا ہے۔ آپ یہ بات قرآن مجید کی اس آیت کی روشنی میں بارہا سن چکے ہیں۔ اللہ نے یہ بات اپنے اصول کے طور پر، اپنی سنت کے طور پر، اللہ تعالیٰ کے نظام اور سسٹم کے طور پر اللہ نے بتائی ہے کہ لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، کہ تم اگر نعمتوں کے شکر گزار بنو گے تو میں تم کو مزید دوں گا۔ اہل علم نے لکھا کہ اس کے دو مطلب ہیں،
एक तो ये माना है कि जो नेमत है वही नेमत तुम्हें और देता जाऊंगा, वो नेमत तुम्हारे पास बाकी रहेगी और उसी नेमत में अल्लाह ताला इजाफा भी करता जाएगा। और दूसरा मतलब यह है कि वो जो नेमत है इस नेमत की कदर करोगे तो दूसरी नेमत दूंगा, उन दोनों की करोगे तो तीसरी नेमत दूंगा, उन तीनों की करोगे तो चौथी दूंगा। इस तरह नेमतों में अल्लाह ताला इजाफा करता जाएगा अगर नेमतों की कदर करें हम और आप। वला इन कफरतुम, लेकिन अगर नेमतों की ना कदरी हुई ना शुक्री हुई तो इन अज़ाबी लशदीद, मेरा अजाब बड़ा ही सख्त है। आप और मैं अपनी जिंदगी में बहुत सारी नेमतों के दरमियान जीते हैं जिनका ताल्लुक हमारी दुनिया से। वो नेमतें जो हमारी और आपकी दुनिया को अच्छा बनाती, वो नेमतें जो हमारी और आपकी दुनिया में सहूलतें लाती, वो नेमतें जो मेरी और आपकी जिंदगी में ऐशो आराम के मजीद असबाब फराहम करते हैं, वो नेमतें जो दुनिया की लज्जतों से हम और आपको मुस्तफीद करती हैं। लेकिन हकीकी नेमत वो नेमत है जो नेमत इस दुनिया में हमें मिले लेकिन हमारी और आपकी आखिरत बनाने का सबब बन जाए। जैसे माह रमजान की ये नेमत है, ये जो नेमत हमारे और आपके हाथ आई है, रमजान का ये जो मौका हमें नसीब हुआ है, ये हमारी दुनिया की हजार नेमतों से बड़ी नेमत है, दुनिया की बेशुमार नेमतों से बड़ी नेमत है। इसलिए कि ये माह रमजान मेरी और आपकी आखिरत की कामयाबी की जमानत बन जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्नद अहमद, सुनन तिर्मिजी वगैरह मुतअद्दिद कुतुब हदीस में ये रिवायत अलग अलग अल्फाज के साथ आई है। नबी अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया कि जब माह रमजान आता है तो आसमान से आवाज देने वाला आवाज देता है। कौन है यह आवाज देने वाला? बाज शारहीन ने लिखा कि इससे मुराद यह है कि अल्लाह ताला के हुक्म से एक फरिश्ता यह आवाज देता, यह ऐलान करता है। और वहीं बाज शारहीन ने लिखा कि नहीं, खुद अल्लाह तबारक व तआला की यह आवाज है, अल्लाह ताला की तरफ से पुकार है और आवाज यह दी जाती है कि या बागी अल खैर अकबिल वया बागी अशर अक्सर। ऐ खैर के चाहने वाले, ऐ खैर के तलाश करने वाले, अकबिल आगे बढ़कर आके ये तेरा मौका है, अब आगे बढ़कर आके ये तेरा मौका है। आप और मैं, हम और आप ये कहते हैं हमारी बोलचाल की जबान में, रमजान आ गया, रमजान आ गया। हदीस की ये ताबीर बताती है कि रमजान तुम तक आ गया है, अब ये मौका है कि तुम रमजान की तरफ बढ़कर आओ। रमजान तो दिन और रात घटते गुजरते, हफ्ते गुजरते, महीने गुजरते, वो तुम तक पहुंच गया, अल्लाह ने तुम्हें पहुंचा दिया रमजान तक। अब अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि इस रमजान में अल्लाह ताला ने जो खैर रखा है उस खैर को तुम आगे बढ़कर अपनाते हो कि नहीं अपनाते हो। या बागी अल खैर अकबिल, ऐ खैर के चाहने वाले तो आगे बढ़कर आ। वया बागी अशर अक्सर, ऐ शर की तलाश में जीने वाले, बुराइयों के पीछे दौड़ने वाले, बुराइयों के पीछे पड़े रहने वाले, अब तो कम अज कम बाज आ जा। क्यों? इसलिए कि यह वो महीना है जिसमें शैतानों को कैद कर दिया गया, यह वो महीना है जिस महीने में अल्लाह ताला ने तुम्हें रोजा रखने का हुक्म दिया है और रोजा रखने के नतीजे में तुम्हारी अपनी शहवात और ख्वाहिशात भी काबू में आ गई हैं। आम दिनों में भी अल्लाह ने तुम्हारे अंदर इतनी ईमानी ताकत रखी है कि तुम सबका मुकाबला कर सकते हो, लेकिन माह रमजान में बड़े बड़े शैतानों को, जब सरकश शैतानों को अल्लाह ने कैद कर दिया और रोजा रखवा कर तुम्हारे अंदर की शहवत और ख्वाहिशात को तोड़ दिया है, अब बुराइयों से रुकना तुम्हारे लिए आसान है। यह मौका है कि जब मैदान में दुश्मन कमजोर हो तो तुम अपने आप से जीत जाओ, तुम अपने आप से मुकाबला करो, तुम अपने आप पे फतह पाने की कोशिश करो। अक्सर बुराइयों से अब रुक जाओ, इसलिए कि अब अगर रुक गए तो फिर इस एक महीने की ट्रेनिंग के बाद इतने ताकतवर हो जाओगे कि फिर नफ्स की ख्वाहिशें लौट कर पूरी तरह आएंगी, शैतान खुलकर वापस आएंगे, तब भी मुकाबला कर पाओगे। ये तो बड़ी अहम बातें हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। या बागी अल खैर अकबिल, आवाज दी जाती है कि ऐ खैर चाहने वाले आगे बढ़कर आ कि ये खैर का मौसम है। वह या बागी अशर अक्सर, ऐ बुराई चाहने वाले अब तो कम अज कम रुक जा, अब तो कम अज कम रुक जा। ये है वो पैगाम जिसे मैंने कहा नेमत रमजान की कदर करना। आप खैर में आगे बढ़ते हैं, शर से रुकते हैं, तो आप माह रमजान की कदर कर रहे हैं। और हदीस के इख्तिताम पे अल्लाह के नबी ने फरमाया वलिल्लाहि उतकाउ मिनन नार वदालिका कुल्ल लैला, अल्लाह ताला की तरफ से माह रमजान की हर रात जहन्नम से आजादी का फैसला होता है।
बेशुमार लोगों को अल्लाह ताला जहन्नम से आजादी का परवाना अता करता है, यानी वो लोग जो अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक बन गए, हमारा आप अपनी कोताहियों की वजह से, बदामालियों की वजह से, कमी की वजह से, कमजोरियों की वजह से अगर हम अल्लाह की नजर में जहन्नम के मुस्तहिक बन गए हैं, तो ये माह रमजान की रातें इस जहन्नम के फैसले से हम और आपको आजाद करवाती हैं। ये मौका है कि हम और आप अपने आप को इससे आजाद करवा लें। हाजिने गिरामी, ये बात हम और आप याद रखें कि नेमतों की कदर तीन तरह से कम अज कम होनी चाहिए। कम अज कम तीन बातों का ख्याल नेमतों की कदर में होना, कदर होनी चाहिए। नेमतों की कदर में तीन बातों का कम अज कम लिहाज रखना चाहिए। वैसे नेमतों की कदर शनासी के कई दर्जे हैं, लेकिन तीन बातें कम अज कम आदमी के अंदर होनी चाहिए। सबसे पहली बात, आदमी दिल से महसूस करे कि हां मुझे एक नेमत मिली है। एक इंसान का तकब्बुर है, वो इंसान मुतकब्बिर होता है जो नेमतें हासिल तो करता है लेकिन महसूस नहीं करता कि किसी मुनइम ने नेमत मुझे दी है। नेमत का पहला दर्जा यही है कि आप महसूस करें दिल से, अपने नफ्स में महसूस करें कि हां बड़ी नेमत अल्लाह ने मुझे दी है। आप और मैं अपने आप को सबसे पहले इस बात का एहसास दिलाएं कि रमजान का ये जो मौका और अल्लाह ताला ने यहां हाजिर होकर इबादत करने का जो मौका दिया है, बहुत बड़ा मौका हम और आपको अल्लाह ने दिया है, इसका एहसास अपने आप को दिलाएं। और दूसरा दर्जा ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला की हमदो सना करें, उस पर जबान से शुक्र अदा करें अल्लाह ताला का, अपनी दुआ में शुक्र अदा करें, अपनी गुफ्तगू में शुक्र अदा करें। रोजे का तज़किरा आए तो अल्लाह का शुक्र करें, तरावी का जिक्र आए तो अल्लाह का शुक्र करें। शुक्र आपकी जबान पे होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने ये नेमत अता फरमाई है। गुज़श्ता साल पूरी नहीं अधूरी मिली थी, अब की बार अल्लाह ताला ने पूरी दी है, इसका शुक्र हमारी जबान पे होना चाहिए अल्लाह ताला के लिए। और तीसरा बड़ा काम जो होना चाहिए वो ये कि नेमत का सही इस्तेमाल होना चाहिए। किसी भी नेमत का सही इस्तेमाल आदमी के अंदर होना चाहिए। मैं आपको बताऊं, माह रमजान की इस नेमत का सही इस्तेमाल करना कैसे हो सकता है, तीन बातों का आप ख्याल रख लें। ये तीन बातें अगर हमारे और आपकी जिंदगी में अगर आ गईं तो नेमत रमजान के हम कदर शनास बन जाएंगे इंशाअल्लाह। क्या काम है तीन? पहला काम यह है कि माह रमजान की कौन सी इबादतें हैं, इनको जानकर एक भी इबादत छोड़े नहीं, सब इबादतें करें। एक तो एक मुसलमान की हैसियत से पंच वक्ता नमाजें हैं, फराइज हैं, सुन्नतें हैं, रोजमर्रा की जो जिंदगी जो साल के 12 महीनों चलती वो तो करना ही है आपको। उसके अलावा माह रमजान में जो खास खास इबादतें हैं, रोजा है, तरावी है, कुरान मजीद की तिलावत है, सदका व खैरात है। आप अपनी जिंदगी में अगर आखिरी अशरा पा रहे हैं तो आप आखिरी अशरे की रातों में खूब इबादत किया करें, रात का अक्सर हिस्सा इबादत किया करें। और अल्लाह तबारक व तआला ने मौका दे दिया, पहचान हो गई लैलतुल कद्र, तो अपने लिए खूब खूब दुआ करें, एतिकाफ करें। और अल्लाह ने अगर मौका दिया, अब तो नहीं है लेकिन जब भी मौका दे, तो आप माह रमजान में अगर इस्तेआत है तो उमरा किया करें। तो माह रमजान में जो अल्लाह के नबी इबादतें किया करते थे, पहला तरीका नेमत की कदर का यह है कि इनमें से हर इबादत में मेरा हिस्सा होना चाहिए। मैं रोजा भी रखूंगा, मैं कियाम भी करूंगा, मेरी इस्तेआत भर सदका और खैरात भी करूंगा, और मेरी ताकत भर मैं कुरान की तिलावत भी करूंगा, मेरी ताकत भर मैं दुआएं भी करूंगा, मैं अल्लाह तबारक व तआला के सामने रातों में इबादत करूंगा। जो इबादतें माह रमजान की हैं, हर आदमी अपनी इस्तेआत भर कोशिश करे। और इसमें मुकाबला कैसे होता है पता है? आज जितना मैंने किया है कल उससे बेहतर करूंगा, परसों और बेहतर करूंगा, उसके बाद और बेहतर करूंगा। इस नेमत की पहचान का पहला तरीका यह है। और दूसरा तरीका यह है कि इस नेमत को नुकसान पहुंचाने वाली जितनी बातें, जो काम गुनाह के हैं, नुकसान पहुंचाने के, उन सब से परहेज किया जाए। कैसे? जैसे रोजे की हिफाजत करें, रोजे को बातिल करने वाली जाहिरी चीजें, या फिर रोजे को मजरूह करने वाली, उसकी रूह को छीन लेने वाली जो बातें, उनसे परहेज करें। नमाज कियाम करें तो पूरी नशात और चुस्ती के साथ करें, सुस्ती और काहिली नमाज में आने न दें। आप रोजे की हालत में झूठ ना बोलें, आप लड़े नहीं, झगड़ा ना करें। वो जो गुनाह के काम है माह रमजान में, जिनसे बचने का खास हुक्म है, उनसे बचने की कोशिश करें। इसलिए कि नेकी मुकम्मल ऐसे ही होती है, जो करने के काम है वो करना है, और उसमें जिन कामों से बचना है उनसे हम और आपको बचना भी है। ये दोनों चीजें मुकम्मल होती हैं तभी इबादत पूरी होती है। हमें से बहुत सारे लोग इबादत करते हैं लेकिन बचने वाली जो बातें उनसे बचते नहीं।
झूठ भी बोल लेते हैं, कई मर्तबा झगड़ा भी हो जाता है, गाली गलौज भी कर लेते हैं, गुस्सा भी कर लेते हैं, बाजार में चीखों पुकार भी करते हैं। शहवत की गुफ्तगू या शहवत से मुतालिक बातें टीवी वीडियो मोबाइल वगैरह में, गलत चीजें या वो चीजें शरान जिनका हराम है, बहुत बुरी होना जरूरी नहीं। आप म्यूजिक सुने, आप दीगर चीजें सुने, जो सुने, ये सारी चीजें आपके रोजे को आपके रमजान को नुकसान पहुंचाने वाली, इन तमाम से परहेज करें। और तीसरी बात जो है जिसकी तरफ से गफलत होती है वो ये कि देखिए ये इबादत करने का मौका है, इसमें मेहनत करने का मौका है, ऐसे मौके पे बसा औकात शैतान क्या करता है, इंसान को गफलत की मार मारता है। गफलत की मार, गफलत की मार कैसे, गफलत की मार ऐसे कि खूब सुलाता है माह रमजान के अंदर, रातों में महफिलें गप्पे दोस्तों की मजलिसें खूब चलती हैं और दिन के अक्सर हिस्से में खूब सुलाता है शैतान। आपने गुनाह नहीं किया, आपने गुनाह नहीं किया, लेकिन जो काम इबादत का वक्त था उस वक्त को आपने उन लोगों के हवाले किया जो रमजान के चोर हैं, या आपकी हद से बढ़ी हुई नींद, या आपकी वो मजलिसें, अब आप सोचते हैं गुनाह के काम नहीं हो सकते, मोबाइल पर वक्त नहीं होता तो दोस्तों में वक्त निकालते हैं, ये आपकी इबादतों के चोर हैं, ये आपके रमजान के चोर हैं। और खवातीन का मसला ये है कि माह रमजान है, घर में जरूरत भर आप अच्छा खिलाएं पिलाएं, लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि दिन पूरा का पूरा आधा दिन या उससे ज्यादा आपका घर में पकवान में लग जाए, ऐसा भी तो नहीं होना चाहिए। तो ये तीसरी चीज है जिसका ख्याल रखें कि आपका वक्त गैर जरूरी चीजों में ना लगे और जरूरत की चीजों में बकदरे जरूरत लगे। ये तीन बातें अगर हम और आप ख्याल रख लेंगे तो हम अपने रमजान की हिफाजत कर ले जाएंगे और नेमत का सही इस्तेमाल हम कर ले जाएंगे। ये तीन बातें हम ख्याल रखें, हमारे रमजान की हिफाजत अल्लाह के फजल व करम से खुद ब खुद होती चली जाएगी। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करने से पहले आपको याद दिलाना चाहूंगा कि आप यकीन रखें हमने शुरुआत तो कर ली है, वरना खबरें तो ऐसी भी हैं कि अल्लाह ना करे आइंदा चलकर पाबंदी भी लग सकती है। और ये भी आप जानते हैं कि आज आप यहां शुरू कर लिए जबकि मुल्क के कई शहरों के अंदर आज इबादत की इजाजत उनको नहीं है मस्जिदों तक आने की, उनका रमजान गुजर रहा है, वो रोजा कहीं भी रख सकते हैं और कियाम अपने घर में कर सकते हैं, उसमें फर्क नहीं आएगा, लेकिन मस्जिदों तक आकर इस तरह इज्तिमाई शक्ल में हाजिर होना और रमजान की रौनकों से मुस्तफीद होना और अपने आप को बंदगी के लिए आजाद महसूस करना, जो नेमत आपको हासिल है दुनिया वालों में से बहुत सारे लोगों को आज मयसर नहीं है। आप और मैं नेमत की कदर करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला इंशाअल्लाह ये नेमत हमसे नहीं छीनेगा, हम इत्मीनान से मुकम्मल करेंगे, वरना अल्लाह जाने अल्लाह के फैसले क्या होते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी नाकदरी ना शुक्री के नतीजे में जो नेमत हमें हासिल है दूसरों को नहीं, हम उनके जैसे बना दिए जाएं, उन जैसे हालात हमारे पास आ जाएं, ऐसा ना होने पाए उसके लिए हमें इस नेमत की कदर करनी पड़ेगी। हाजिरीन गिरामी, आज चूंकि पहला दिन है इसलिए मैं कोई लंबी गुफ्तगू कोई अहम मौजू बुनियादी चीज शुरू नहीं कर रहा हूं, कल से इंशाअल्लाह बाकायदा एक मखसूस उनवान के तहत सारी दुरूस हुआ करेंगे जिसमें हम रोजाना एक एक बात बुनियादी मौजू से मुतालिक ही सुनेंगे। आज बस पहला दिन है तो ये याद दहानी जरूरी है कि ये जो नेमत हाथ आई है इसे हाथ से जाने न दें, इसकी कदर करें, इसे पहचानें, और जब हम और आप अपनी जिंदगी में इसकी कदर करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला तो शकूर है, अल्लाह ताला तो बड़ा कदरदान है, बंदों की छोटी छोटी मेहनत की भी बड़ी अल्लाह ताला कदरदानी करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला जरूर हमारी टूटी फूटी इबादतों को भी कबूल करेगा और इन नेमतों को कबूल करके मजीद नेमतों को अल्लाह ताला बढ़ाएगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को नेमत रमजान की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।